इतना तुमने हर मसले को हल्का ले लिया। उस आंखों से देखते हो भाई यूरोप क्या चाहता है, यूरोप खड्डे में जाए क्या चाहता है, काफिर जहन्नम में जाए क्या चाहते हैं। हमें किसी से कोई गर्ज नहीं, हमने तो वो बात करनी है जो अल्लाह और उसका रसूल चाहता है। हर बार तुम्हारी जुबानें फिसलती हैं, हर बार तुम बातें करते हो। फिर हमारी कौम हमें कहती है अब जज्बाती है। मैं कहा जज्बाती तो बगैर गल नहीं होती। हाँ, ये जज्बात तो ये बगैर जज्बात तो सी हुक्म तो घोड़े समुद्र में पा दें।